नमस्कार। आज हम एक प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करेंगे पेस्टिस का रेन शावर हेड। अमेजोन से है दोस्तों, देखिए प्रोडक्ट, और इस प्रोडक्ट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में देंगे। ओके, बहुत अच्छा है। 8.8 आम है, 15 इंची का है। ठीक है, तो जल्दी से हम खोल लेते हैं। ये बिल है, ठीक है, और ये पेस्टिस का आम हेड शावर है। ठीक है, तो इसको जल्दी से खोल लेते हैं। ये 8 इंची का है, देखिए दोस्तों, 8 इंची का। इसमें नॉब है, देखिए, ठीक है, बहुत अच्छा है। और ये आर्म सेट है इसका, हैंडल का। इसको हम जल्दी से खोल लेते हैं। है दोस्तों, ये आर्म सेट है। इसमें आपको कनेक्ट करना पड़ेगा और इससे आपका वाटर आएगा। ठीक है, और वाटर आएगा इससे। बहुत सारे होल्ड है, बहुत अच्छा है। और इस प्रोडक्ट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे दोस्तों। बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है। तो मेरा वीडियो अच्छा लगने से इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और शेयर कीजिए आपका दोस्त और रिश्तेदार में। मेरा वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।